स्थित फ्याबड़ी और गलवा पंचायत के मध्य स्थित सबसे पुराना मिट्टी का बड़ा बांध चंद्रभागा बांध है। इस बांध की दुर्दशा काफी खराब हो चुकी है। ऐसे में सिंचाई विभाग की लापरवाही साफ नजर आ रही है। इस बांध का जल भराव का पेटा राजसमंद जिले में आता है, जबकि इस बांध की पाल भीलवाड़ा जिले के सिंचाई विभाग में आती है। वहीं बारिश के समय में इस बांध के फूटने की संभावना रहती है। इसके लिए 3 दर्जन से अधिक ग्रामीणों ने हस्ताक्षर युक्त ज्ञापन राजस्थान के मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे को पत्र लिखा है। पत्र में बताया गया है कि चंद्रभागा बांध में पानी की कोई आवक नहीं होने से हर साल ये सूखा पड़ा रहता है। ऐसे में यहाँ के काश्तकारों को काफी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। लोगों ने समय रहते अधिकारियों से इस बांध की सर्वे करवाकर पाल की मरम्मत करवाने की मांग की है। फोटो कैमरा में एक आएगा। राजसमंद और भीलवाड़ा बॉर्डर पर एक चंद्रभागा बांध जो चंद्रभागा नदी पर बना हुआ है। लगभग 45 साल पहले इसका निर्माण हुआ और 17 साल पहले राजसमंद से इसको भीलवाड़ा डाइवर्ट किया गया। उसके बाद में यहाँ पर कुछ भी काम नहीं हुआ, न तो कोई कर्मचारी रहता है, न ही भीलवाड़ा के कोई अधिकारी सिंचाई विभाग के ध्यान देते हैं। हमने सभी अधिकारियों को लिखा। पाल पर अंग्रेजी बबूल भी बहुत सारे